आपका पत्रकार न्यूज नेटवर्क। से पूर्व होमगार्ड टीम चिलर बांध में अपना अभ्यास कर रही है ताकि बारिश के दौरान आने वाली आपदा विपदाओं से निपटा जा सके और लोगों को बाढ़ से बचाया जा सके। इस उद्देश्य को लेकर शाजापुर सहित आसपास की टीम चिलर बांध में अभ्यास 3 दिनों से कर रही है। आप खुद ही सुन लीजिए कि होमगार्ड अधिकारी क्या कह रही हैं। चिलर डैम में 3 दिवसीय प्रशिक्षण चला रहे हैं जो बरसात के पूर्व हर साल हम लोग चलाते हैं। इसमें अवंतीपुर, बड़ौदिया और शुजालपुर की टीमें आई हुई है और हमारी जो SDRF टीम है, तीनों को मिलाकर जो भी पूरे ज़िले में रेस्क्यू करते हैं हम लोग, वो सारी टीमें यहाँ पर बुला के नए जवानों को और उनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है चिलर डैम में। आज हमारा तीसरा दिन है। हम लोग लगातार 3 दिनों से इनको बोट हैंडलिंग और ड्राई रेस्क्यू करना और पानी में जाकर कैसे व्यक्ति को बचाना है, किस पोजीशन से उसको लाना है बाहर और उसको किस पोजीशन से अपने को लेटाना है, और ये सब हम लोग प्रशिक्षण में सिखा रहे हैं जवानों। जी, आपका नाम? अमृता सरावत, प्लाटून कमांडर SDRF। ये न्यूट्रल करा है ना इसको? इधर हो। हाँ। और बदल